konsisten. Benar lah kan? This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. टाइम पास करने के लिए आता है. चलो. बच्चों के पहुंच जाएगा. सामने एनिमी! अरे बचा हुआ! अरे बचा हुआ! अरे बचा हुआ! सामने एनिमी! अरे बचा हुआ! अरे बचा हुआ! वो गौर गया होगा ना. अभी इलेक्शन चल रहे हैं ना. अरे इतना जल्दी कोई तो. अरे तो मैं आया कोई बंदा है नहीं रहा. एक ही घर में आया था. Watch इधर ही सब out! चला गया.
किल चोरी करके भाग गया वो। Watch out! अरे ये क्या मुर्गी जैसा मिल रहा है मेरे को? अरे वो कुछ मुर्गी जैसे कोका कोका हो रहा है। दिमाग का दही वाला जी। अरे यार मेरे को बहुत गुस्सा आ रहा है यार ये। हट। अरे वो मुर्गी जैसा कुछ मिलता है वे वो। बम का है मेरा। Yeah, boy. Hey, what happened? मैं बम मार रहा हूँ। Help! वापस आ जाता है वे। नहीं घुसता है। नाइस नाइस। और एक बस को कवर दो। नाइस। और एक ही बचा है। खाने से शुरू करते हैं। अरे बचा हुआ। अरे
आ सकता है। Watch out! नीचे है यार। ऊपर तो बम मारो। छत पे है क्या? बम नहीं है मेरे पास। अरे मैं नीचे गिर गया। गोल गोल क्यों हो रहा है मेरे पास? बम भी नहीं है यार। अरे पीछे आ गया। एक नॉक है, घुस जा। ये क्या बम? है ना इधर वो। ಅಪಾಯಕ್ಕಾಗಿದೆ मार पे अटैक करो। मेरा किल मिल गया। मैं जा रहा हूँ यस। नहीं है पुल। कुछ ना कुछ तो मिल जाएगा। इधर मत आओ। Awesome. बंदे ही बंदे हैं। तीनों बजे मत आओ। तुम दूसरा बिल्डिंग में जाओ। एक ही बिल्डिंग होगा ना, पता चल जाएगा। इनवाइट करो। हम लोग इधर में कूद गया।
ऐसा नहीं मारना ना, मैंने मारा है। आप मारो। वो लोग भी बहुत पैर मार रहा है। ये क्या चल रहा है? पीछे भाग जा। ओह, इसमें जो अच्छा जगह में कूदा है कि इधर भी नहीं जा सकता, इधर भी नहीं जा सकता। दोनों के दोनों भाग नहीं भाग। बिजली में फंस गए। अरे बिल्कुल खत्म नहीं हो रहा। अरे फाइट मत कर। इतना सब लूट के चला गया यार, अरे पूरा पागल है। अरे मैं तो आ गया। ध्यान से करो। कुछ भी नहीं मिला। क्या मिल गया? अरे यार ये मुर्गी जैसा कोको समझ में नहीं, पागल कर दिया। इसको कुछ तो होगा ऑफ करने का। किसी को पता है क्या कैसे ऑफ करना है? गाड़ी ढूंढो, गाड़ी ढूंढना पड़ेगा मुझको। गाड़ी ढूंढ फिर सकते हो। हाँ, कहाँ है गाड़ी? मिलेगा कहाँ? आजा, मेरे पास एक तो जहाज है। ये तो पहले गाड़ी था। तो दूर है। आजा 3 नंबर। हम गाड़ी ढूंढने जा रहा हूँ, ठीक है? तो चलता कैसे है? गाड़ी कहाँ है? ये कहाँ फंस गया? एग्जिट भी नहीं कर सकता ये तो। ये हवा जाए तो एग्जिट नहीं कर सकता है तो। पता नहीं।
गाड़ी में बैठ जाओ, गाड़ी में बैठ जाओ। गाड़ी में आ जाओ जल्दी। कैसे पूरा हाथ वो ठंडा हो गया रे। अरे तो बंदा ही बंदा है। अरे क्या कूद रहे हम देख रहे हैं। मत जा। अरे हम देख रहे बंदा आ रहा है कि नहीं। कूद के ये गाड़ी ले लो क्योंकि इसमें 3 जन नहीं बैठ पाएगा। लो अरे आगे चला गया। चलो जब क्यों आएगा हम लोग कोई क्यों में जाना है यार। देखना नहीं इधर ही लो इधर ही रहते हो। मैं तो पत्थर में जाओ बोलो जब पूछेगा तो मारना है। हम होते ना वो गेम कर रहे हैं। मेरा हम लोग का साइड से आ जाओ। नहीं पहुंच पाएगा रे। मार के जब वो लोग आएगा तब मारना है हमें। वो लोग आएगा नहीं लेकिन अभी घूम सकते हैं। हम लोग को भी घूमना है एक्चुअली। इनको आगे जाने दो इधर ही है। गाड़ी घुमा सकते हैं। चिकन घर से चिकन डिनर वो निकलेगा। 3 नंबर ध्यान से उस टाइम में हम लोग Watch out! नहीं है तो आएगा ही नहीं। इसको हम लोग को हमला बोलना है। हल्ला बोल बोला। Watch out! सामने एनिमी। हाँ इधर चलो आना पड़ेगा ना। आ जाओ ना गाड़ी से।
अभी नॉक नहीं होना था। रही है अभी शॉप। सामने enemy! अरे बचा हुआ, अरे बचा हुआ, रुको रुको, अरे बचा हुआ। आजा आजा आजा। इधर मेरा नीचे बंदा Watch है ये, out! वो मार देगा। ऐसा जगह पे नॉक हुआ है कि अरे जाने बचा नहीं हुआ। सकेगा वो। ऐसा जगह है ये। मैं भी मरेगा अभी मरेगा। अरे क्या बचा है? हुआ। नॉक में फंस गया अभी। इधर तक तो आ जाओ यार, ऐसा कैसे खेल सकेगा? अभी क्रॉस नहीं कर पाएगा ना हम लोग, और 8 सेकंड में कैसा करेगा? Help! हो गया ना? हे भगवान। Awesome. वो लोग आ रहा था यार। अरे वो लोग को आराम से मार सकता था मैं, वो उसको बचाने गया था ना रास्ते तक से। हाँ वो वाला पत्थर को देखो। Awesome. Awesome. उड़ के आए, उड़ के देख। Awesome. We are number one. Awesome.